Hi everyone, how are you all? I am Dr. Navneet, a homeopathic physician running my own clinic in Phase 3 Bhiwan Mohali. आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने आई हूँ जो कि सीजन से रिलेटेड है, विंटर सीजन से रिलेटेड है। दैट इज द कफ इन द विंटर सीजन। सर्दियों में खांसी का हो जाना ये बहुत कॉमन है और उनके ठंड की वजह से सबको ये एक बार तो जरूर होती है, खांसी, गला खराब, नाक बहना। तो आज मैं सिर्फ कफ के बारे में बात करूंगी, उसकी उसकी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी जो कि बहुत अच्छा काम करती हैं और आपको काफी अच्छा रिलीफ देंगी। तो सबसे पहले जानते हैं कफ होता क्या है एक्चुअल में। कफ जो है वो अंडरलाइंग जो प्रॉब्लम है हमारे लंग्स में, हमारे थ्रोट में, कोई इरिटेंट चला गया, या कोई इन्फेक्शन हो गया, या हमें कोई लंग्स की और प्रॉब्लम है जैसे कोई एलर्जी है, ब्रोंकाइटिस है, आस्मा है, टीबी है, कोई भी क्रॉनिक प्रॉब्लम है, उसका एक सिम्टम है। क्योंकि हमारे जो एयरवेज हैं, जो हमारे फेफड़े हैं, क्लियर करने के लिए जो अंदर इरिटेट चला गया उसको, या म्यूकस है अंदर, उसको बाहर निकालने के लिए कफ प्रोड्यूस करते हैं। तो उसको हम कफ बोलते हैं। कफ बीमारी नहीं है, बीमारी का लक्षण है। और ये दो तरह की होती है कफ। एक तो एक्यूट होती है, कुछ दिन रहेगी, जैसे अराउंड अबाउट 3 वीक्स, 3 हफ्ते के लिए जो कफ है वो एक्यूट में आती है और वो बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। जैसे कोई ये होती है जैसे ठंड लगने की वजह से कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया, उस वजह से हो जाती है और वो 2 टू 3 वीक्स में ठीक हो जाती है। बट एक क्रॉनिक होती है जो अगर 2 मंथ तक आपकी कफ चल रही है, दैट इज ए क्रॉनिक। वो आपको पुरानी कोई अंदर कोई डीपर डिजीज है जिसकी वजह से वो कफ जा नहीं रही। वो किसी भी तरह की कोई बीमारी हो सकती है, जैसे कि आपके लंग्स में कोई इन्फेक्शन है जैसे टीबी है, या कोई और कोई पल्मोनरी डिजीज है, या फिर आपको कोई स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो जैसे किसी को रिफ्लेक्स इसोफेजाइटिस होता है, जैसे उसमें भी कफ करता है, जहाँ हार्ट डिजीज है उसमें भी कफ आती है, जब आपको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है, आस्मा है, क्रॉनिक लंबे समय से कोई एलर्जी चल रही है, उसमें ये क्रॉनिक होती है। आज लेकिन मैं बात करूंगी ओनली अबाउट द एक्यूट कफ, कि जो थोड़े समय के लिए होती है और ठंड की वजह से होती है। तो उसके बारे में चलो जानते हैं कि उसको हमने कैसे ठीक करना है। ज्यादातर लोग मेरे पास आते हैं कि कफ सिरप पीते हैं, अपने आप ही केमिस्ट से लेके कफ सिरप लेते रहते हैं कि खांसी होगी है, कफ सिरप लेंगे ठीक हो जाएगी, या कोई एंटीबायोटिक्स का कोर्स कर लिया, बट फिर भी वो कफ जाती नहीं है। क्योंकि जो होम्योपैथी है, वी गो फ्रॉम कॉज टू इफेक्ट। ठंड लगने की वजह से कुछ दवाइयां हैं हमारे पास जो इंडिकेटेड होती है अकॉर्डिंग टू द सिम्टम ऑफ द पेशेंट। जो सिम्टम पेशेंट इंडिकेट करेगा, बताएगा, उसके अकॉर्डिंगली हम दवाई देते हैं। ठंड 10 पेशेंट को लगेगी, 10 में से सबके सिम्टम्स अलग होंगे, तो हमें सिम्टम मैच करके उसके अकॉर्डिंगली वो दवाई देनी होती है। जैसे मैं सबसे पहले तो जो कफ सिर्फ लेके आते हैं मेरे पास, कि हमने बहुत सारे कफ सिरप पी लिए, बहुत सारी शीशियां खत्म कर दी, बट खांसी वहीं की वहीं है, तो मैं सबसे पहले उनको नक्स वोमिका देती हूँ। नक्स वोमिका अगर कफ सिरप का अब्यूज है तो उसके लिए बहुत ही अच्छी इंडिकेटेड है। उसका जो बैड इफेक्ट है कफ सिरप का वो भी जाएगा और कफ भी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। साथ में उसमें स्टमक की प्रॉब्लम होती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकती है पेशेंट को, और नोजिया हो सकता है। पेशेंट कफ की वजह से इरिटेबल हो जाता है बहुत ज्यादा, तो उसमें नक्स ओमेगा इंडिकेटेड है। सेकंड है सल्फर। सल्फर कब देते हैं? जब एंटीबायोटिक्स लेके पेशेंट आया, बहुत सारे एंटीबायोटिक्स भी खा ली, कफ सिरप भी पी लिए, एंटीबायोटिक्स का अब्यूज है, देन सल्फर इज इंडिकेटेड। इसमें ड्राई कफ होती है और उसको जैसे मुंह में कोई मीठी चीज डाली, जैसे चीनी डाल ली, मिश्री डाल ली, तो थोड़ी देर के लिए कफ रुक जाती है और उसके लिप्स बहुत ड्राई होंगे, रेड होंगे और प्यास बहुत ज्यादा होगी, और रात को ये खांसी ज्यादा बढ़ेगी ड्राई कफ। तो उसमें हम सल्फर देते हैं। जो इसमें जो मेडिसिन मैं आपको बता रही हूँ, उसकी पोटेंसी, उसकी डोज कैसे देनी है, वो एक फिजिशियन ही सिलेक्ट कर सकता है। वो पेशेंट को नहीं पता चलता, क्योंकि पेशेंट को होम्योपैथी की नॉलेज नहीं है। हमें जो इसमें आपको दवाइयां बता रही हूँ वो आपने किसी भी डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेनी है। जो थर्ड मेडिसिन है दैट इज सीपिया। जैसे आजकल स्नोई एयर है, पहाड़ों में बर्फ गिरती है और इधर हवा आती है, तो हवा जो चलती है पहाड़ों में बर्फ पिघलने की वजह से, तो उस हवा से अगर वो लग के आपको कफ होती है, देन सीपिया इज द बेस्ट मेडिसिन। सीपिया में क्या होता है? सॉल्टिश, नमकीन का टेस्ट का जो बलगम निकलेगी, और उसको खांसी जो लेटने पे ज्यादा आएगी, उसको उठ के बैठना पड़ेगा, तो उस केस में हम सीपिया देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है पल्सेटिला। पल्सेटिला में लूज कफ होती है, ग्रीनिश एक्सपेक्टोरेशन होती है, इवनिंग और मॉर्निंग में बहुत ज्यादा कफ होती है और उसको पानी की प्यास बिल्कुल नहीं होती और लेटने पे कफ बढ़ती है, देन उस केस में हम पल्सेटिला देते हैं। देन नेक्स्ट मेडिसिन है हिपरसल्फ। हिपरसल्फ भी क्या होता है कि जो जैसे ड्राई, ये आजकल जो ड्राई कोल्ड एयर चल रही है, ठंडी हवाएं चलती हैं ड्राई,
उसमें अगर एक्सपोजर हो जाए, कोई बॉडी का पार्ट बाहर रह गया, जैसे हम बाहर जा रहे हैं, हमारा सिर बाहर रह गया, हाथ पैर हमने कवर नहीं किए, किसी भी एक पार्ट को ठंड लगी, तो उसके बाद जो कफ आती है उस केस में हीपर सेल्फ इंडिकेटेड होती है। देन नेक्स्ट मेडिसिन इज बेलाडोना। बेलाडोना में क्या होता है, इसमें जैसे बाल धो लिए किसी ने, सिर धो लिया, सिर धोने के बाद बाहर गया, ठंड लग गई, हवा लग गई ठंडी, उसके बाद कफ आ गई। और इसमें क्या होता है कि जो पेशेंट होता है उसकी पूरी चीक्स रेड होएंगी, हॉट होएंगी, और उसको ड्राई कफ, बार्किंग, जिससे हम कहते हैं ना कुत्ता खांसी हो गई, कुत्ता खांसी करता है पेशेंट थोड़ी थोड़ी देर बाद, जैसे बार्किंग कफ होती है, उस केस में बेलाडोना इज इंडिकेटेड। देन नेक्स्ट मेडिसिन इज ड्रोसेरा। ड्रोसेरा देते हैं, इसमें प्रोक्सिमल कफ होती है, जैसे एक कफ कफ का एक अटैक हो गया, थोड़ी देर बाद दूसरा अटैक से फिर थोड़ी देर बाद ऐसे करेगा, तो उस केस में ड्रोसेरा होती है। और लेटने में जैसे ही लेटेगा खांसी शुरू हो जाएगी, बैठने पे वो ठीक हो जाती है, तो उस केस में ड्रोसेरा इंडिकेटेड होती है। देन इपिकैक। इपिकैक भी जैसे ठंड लगने की वजह से, साथ में इसमें एसोसिएटेड सिम्टम है, नौजिया होगा, उसको ऐसे होगा, उल्टी आएगी बट उल्टी आती नहीं है, और थर्स्ट बहुत ज्यादा होती है, और कुछ खा लिया, जैसे आजकल तला तुला भी खा लेते हैं सर्दियों में, हैवी रिच, जैसे केक खा लिया, पेस्ट्री खा ली, उसमें इपिकैक इज इंडिकेटेड। समटाइम्स फीवर भी आ जाता है साथ में। देन जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है, इसमें मेडिसिन तो बहुत सारी हैं, मतलब अकॉर्डिंग टू, जैसे कॉस्टिकम। कॉस्टिकम जैसे पब्लिक स्पीकर्स हैं जो लेक्चर्स देते हैं, और उनको ठंड लग जाए, गला, ठंडा पानी पी लिया उन्होंने, देन उसको उनको कफ हो जाती है। कफ में इसमें एक जो, इसमें कॉस्टिकम में एक सिम्टम होता है कि उसको बलगम ऐसे फील होती है कि जैसे गले में बलगम है, गले तक बलगम आती है, लंग से गले तक जाएगी, बट वो बाहर नहीं निकाल पाएगा, वो अंदर ही स्वॉलो कर लेगा, उसको अंदर ही लेनी पड़ जाती है कॉस्टिकम में। तो क्या होता है कि वो पैरालिसिस कह लो, कि उसके जो मसल्स हैं लंग्स के इतने वीक हैं, थ्रोट के मसल्स, के बाहर नहीं निकाल पाते, अंदर ही स्वॉलो करना पड़ता है बलगम को, उस केस में कॉस्टिकम इंडिकेटेड होती है, और कई बार यूरिन भी पास हो जाता है विद द कफ। सो इस तरह से काफी सारी मेडिसिन, एक स्पॉन्जिया मेडिसिन है, स्पॉन्जिया में भी ड्राई कफ होती है, और अस्थमेटिक कफ भी होती है, अस्थमा के लिए बड़ी अच्छी यूज होती है ये स्पॉन्जिया, और इसको गर्म चीज लेने से थोड़ा रिलीफ मिल जाता है खांसी में। और इसमें जो कफ होती है वो, जैसे बाहर का कुछ खा भी लिया, कुछ खट्टा ठंडा, उसमें भी ये इंडिकेटेड होती है स्पॉन्जिया। सो दीज आर इन ब्रीफ अबाउट द मेडिसिन। बट जो भी ये दवाइयां हैं, आपने डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेनी है, उनके पोटेंसी और डोज एक डॉक्टर को ही, होम्योपैथी इज एन आर्ट, ये एलोपैथी की तरह नहीं है कि कोई भी मेडिसिन है आप कैसे भी ले लो, ऐसे नहीं होता कि आप 10 दिन ले लो, 20 दिन ले लो, इसको किस तरह देना है, तो ये आपने एक डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लेनी है। सो दिस इज ऑल अबाउट द acute cough and the remedies in homeopathy. I hope this video is useful to all of you. Thank you so much for watching me. Thank you.